अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आज का दिन भी बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत रही थी। आज संडे था और बहुत सारे क्लाइंट्स आए, कुछ वादा करके नहीं आए, कुछ वैसे नहीं आए। बहरहाल अल्लाह उनके लिए भी आसानियाँ करे और बेहतर करे। बहरहाल जी, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक की रहमत है और बेहतरी हो रही है। गाड़ी के लिए मैं बड़ा परेशान था, एक गाड़ी तो मैंने ली है ख़रीद, जिसकी तस्वीर अभी आपको नज़र आ जाएगी। ये निसान का क्लिपर है, जो एवरी डब्बे की शेप का है, लेकिन ये एक मुकम्मल कार है और सोफ़ा सीट्स के साथ है, बहुत लग्ज़रियस है और अभी मुझे हैंडओवर नहीं हुआ, पेमेंट मैंने कर दी है। कल जब आएगा सब लोग देख लीजिएगा और इसके ऊपर भी मुकम्मल वॉक अराउंड्स और बाकी सारा कुछ होगा, एवरेज और सब सारी चीज़ों के लिए मैं रिलेटेड वीडियोस और सारा कुछ आप लोगों के साथ करूँगा। अच्छा, इसके साथ-साथ मैं ये बता दूँ, ये बड़ा अच्छे और इन्वेस्टमेंट है कि अगर एवरी डब्बा सुज़ुकी का 28 लाख का है, तो ये 27 का जापान असेंबल है, जिसमें रडार है, कैमरा है, ऑटोमेटिक है ख़ुसूसी तौर पे और ट्रांसपोर्ट के काम के लिए और पैसेंजर्स के लिए भी यूज़ हो सकता है और बाकी चीज़ों के लिए सामान कैरी करने के लिए गुड्स वगैरह, तो बड़ा अच्छा है। अगर लोग लेना चाहें तो राब्ता कर सकते हैं और उनको बड़ी अच्छी और जापान की इम्पोर्ट के साथ 0 मीटर गाड़ी जापान के हिसाब से तो पाकिस्तान में पहले ऑर्डर होंगे जिनके नाम पे वो शिफ्ट होगा और बनेगा। तो अल्लाह खैर करे जी, अल्लाह आपको भी और बाकियों के रिज़्क में भी बेहतरी हो और मेरे भी हो। अच्छा, तो बात हो रही थी कुछ नए-नए बिज़नेसेस से रिलेटेड। तफ़सीलात मैंने अब तक 3-4 बिज़नेसेस की इकट्ठी कर ली हुई हैं क्योंकि मैं गाड़ियाँ ढूँढ रहा था, साथ-साथ मुझे इसके जो को-रिलेटेड बिज़नेसेस थे वो भी मुझे मिले। तो इसी तरह से आप लोगों के साथ मैंने शेयर करना है और बहुत अच्छा काम है जिसमें बहुत ज़्यादा कम इन्वेस्टमेंट के ऊपर बहुत सिक्योर आपकी होती है और जो लोग तो उसमें से राब्ता करना चाहें वो कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक की रहमत से बहुत सही दुरुस्त रहनुमाई होगी, क्योंकि मुझे किसी ने रहनुमाई नहीं दी या मेरा हल्का अहबाब बड़ा महदूद था, जो थे शायद वो उन्होंने बात करना मुनासिब नहीं समझा। तो वो इंशाअल्लाह ताला मैं आप सबको रहनुमाई जो है वो अल्लाह खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए है और अल्लाह के रसूल की अताअत के लिए है कि वो मशवरा चूँकि अमानत होता है, इसलिए आप सब लोगों को मैं बेहतर अंदाज़ में रहनुमाई देने की कोशिश करता हूँ। इसमें मैं थोड़ी-सी 2-3 चीज़ें दे दूँ, हम लोग जिसमें नफ़ा नज़र आता है वो होते हैं। इनमें से कोई काम ऐसा नहीं जो मैंने नहीं किया होगा। मैंने वो बताता हूँ जो मुझे अच्छा लगता है, मैं उसको आपको इसके साथ उसके प्लस नेगेटिव पॉइंट्स आपको बता देता हूँ। जो मैं काम खुद कर रहा हूँ, जैसे मैं ऑनलाइन काम कर रहा हूँ अमेरिका में, मैं वो भी आप दोस्तों को बताता हूँ और इसके अलावा मैं जो और मेरे काम हैं, जैसे प्रॉपर्टी है, मेडिकल से रिलेटेड है इक्विपमेंट्स का, या मेरा आप कह लीजिए गाड़ियों के लिए अब मैं इन हो गया हूँ दोबारा से और क्या कह सकते हैं। ठीक है, कपड़े का काम है मेरा, जो ऑलरेडी मेरी मिसेज़ रन कर रही है, मैं भी उनके साथ-साथ उनको हेल्प आउट करता हूँ। तो वो भी आप सब लोगों के लिए बेहतर है। बाकी आपके ऊपर है, आप क्या चाहते हैं, आपके पास कितनी इन्वेस्टमेंट है और आपके पास कितनी हिम्मत है। बहरहाल मेरी आप सब दोस्तों से कारोबार और बाकी चीज़ों के साथ-साथ आज मेरे एक दोस्त ने मुझसे सवाल पूछा कि जी मैंने अपनी बेटी को दाखिल करवाना है, तो मुझे बताएँ मैं उसके लिए बेहतर बीकन हाउस लूँ, कौन-सा स्कूल मेरे लिए बेहतर है, किड्स है, एक्स-वाई-ज़ेड जो भी है। तो मैंने उन्हें बताया कि बेटा आपके लिए मेरा मशवरा है कि आप अपने बच्चों को सबसे पहले तो गवर्नमेंट स्कूल में दाखिल करवाएँ, चाहे वो आप जिस भी स्टैंडर्ड में हो, ठीक है? आप उसके बाद अपने बच्चे की दीनी तालीम मुकम्मल करें और अच्छे असलूब के साथ करें। जैसे जापान में बच्चों को सबसे पहले अखलाकियात दीनी तालीम दी जाती है और अखलाकियात की। आप वो दें, तरबियत दें, उसके बाद उसकी जब सोच बड़ी हो जाए तो उसको पढ़ाएँ और वो जैसे हमारे मकतब स्कूल बहुत पहले होते थे जिसमें साइंस हर कुछ पढ़ाएँ। ये एक ऐसा तजुर्बा है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा एजुकेशनली कि आपको यकीन नहीं आएगा। हमारे एक जानने वाले हैं, उनका बेटा है और बेटी है। दोनों की उम्रें इस वक़्त मेरा ख़्याल है 14 और 15 साल के दरमियान में हैं। लेकिन उन्होंने अपने बच्चों को 6 के बाद स्कूल से उठा लिया। 1.5 से 2 साल के अंदर उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत की, पढ़ाया, लिखाया। उसके बाद उनको वो लेवल और ए लेवल के पेपर दिलाए।
اب وہ بیٹی جو ہے اس وقت 16 ایئرس کی ہے، لیکن اے لیول کر چکی ہوئی ہے اور ابھی ایس کر رہی ہے۔ اور ایسی سچویشنز پوری فیملی ایجوکیشن کی تھی۔ میں نے جب ان سے پوچھا تو وہ خود ایم فل ہیں اور پی ایچ ڈی ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ میں بھائی دیکھیں، ہم لوگ وقت ضائع کرتے ہیں، ہم بچوں کو بہت اعلیٰ پائے کی کتابیں اچھے اسکولوں میں پڑھاتے ہیں، رزلٹ کیا آتا ہے بعد میں جا کے ہم لوگ دیتے ہیں ٹیکسٹ بورڈ، پنجاب ٹیکسٹ بورڈ کے اوپر پیپر دیتے ہیں۔ جب بچوں نے پیپر ہی ٹیکسٹ بورڈ کے اوپر دینے ہیں، او اینڈ اے لیولس کی اسٹڈی میتھ کی ہوتی ہے، تو اس کی بجائے بہتر نہیں کہ ہم ان کو ایک اچھے انداز میں پڑھائیں اور ان کا پیپر ہی ٹریک باہر دلوا دیں۔ اور جب وہ پیپر باہر دیں گے تو پیپر کی تیاری کریں، جتنا ٹائم آپ نے ادھر ادھر دینا ہے، کیونکہ ہم نے اپنے بچوں کو خود پڑھایا، ایجوکیشنل کا ماحول دیا، اور ہمارے بچوں نے وہ او اینڈ اے لیول کلیئر بھی کر لیا، اور اس کا ان کی فائدہ بھی ہوا ہے بہت کم ایج میں۔ ہمارے بچے جس ایج میں ایف ایس سی کرتے ہیں وہ اپنا او اینڈ اے لیول کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے، بچوں کی پڑھائی کے اوپر فوکس کریں، گھر کا ماحول کچھ اس طرح سے بنائیں کہ وہ دینی بھی ہو اور علمی بھی ہو۔ یہی آپ لوگوں کی میراث ہے۔ جب تک آپ ایجوکیشن کے اوپر فوکس نہیں کریں گے، یقین کریں جو جابس کے مسائل ہیں، جو ہم نئے بزنسز نہیں ڈھونڈ پا رہے، ہمیں سمجھ بوجھ نہیں آتی، ہمیں وہ آنا شروع ہو جائے گی۔ بہرحال جی، کل والے جو ہے میری کوشش ہوگی کل میں آپ کو شروع سے ہی اپڈیٹ کرنا شروع کر دوں۔ ہو سکتا ہے میرے کل 1 سے 2 بلاگ لگ جائیں، تو اس میں مائنڈ نہ کیجیے گا، بلکہ دعا دیجیے گا۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔ جی، لائٹ شائٹ جل رہی ہے اور دروازہ بھی بند ہے اور یہ بھی جل رہی ہے، باہر کی بھی لائٹ جل رہی ہے، باقی چیزیں ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، اور اللہ خیر و عافیت سے کرے۔ اور اچھا جی، آئل ویسے گرا ہوا ہے، چلیں جی، اللہ خیر و عافیت رکھے جی، بہت افسوس ہوا۔ یہ والی یار تو وہ پرلی والی تھی، یہ نام لکھا ہوا، یہ لکھا ہوا وابڈا، یہ تو وہ وابڈا میں شاید جاب شاپ کرتے ہیں۔ گرین ٹاؤن۔ اچھا، یہ گرین ٹاؤن ہو، مجھے شک پڑا تھا گرین ٹاؤن کا۔ اچھا، پارک کے ساتھ نا اتنی کھلی جگہ پتہ نہیں انہوں نے کیوں چھوڑی ہوئی ہے، مجھے بڑی اچھی لگی ہے۔ ایسی جگہ ہاں